दोस्तों, जिनको भाई सूखी खांसी जैसे खांसते हम बहुत सो के, तो खांसी में बलगम आता है। पर आज हम उनके लिए नहीं, उनके लिए बताएंगे जिनको सूखी खांसी होती है, खास के परेशान है, छाती भी दर्द करती है भाई, सर दर्द हो जाता है, पूरा शरीर दर्द करने लगता है। ऐसी खांसी भाई हम एक नुस्खा बता रहे हैं। आपकी खांसी 2 से 3 दिन में बिल्कुल ठीक हो जाएगी, सूखी खांसी। या तो भाई हमारी वीडियो सेव कर लीजिए, या भाई कॉपी पेंसिल लेके नोट कर लीजिए। कुछ चीज़ें बता रहे हैं हम। काली मिर्च लेनी है आपको 1/4 चम्मच। काला नमक लेना है आपको 1/4 चम्मच। अजवाइन 1 चम्मच। अदरक लेना है आपको 4 चम्मच। हरी इलायची 10 लेनी है आपको, 10। और लेके इस इलायची के बीज निकाल ले, इलायची के, और जो छिलका है वो फेंक दीजिए, और बीज का इस्तेमाल करना है। इन सबको भाई एक मोमजस्ते में क्रैश करना है, कूटना है थोड़ा। कूटने के बाद आपको 100 ग्राम गुड़ लेना है। गुड़ 100 ग्राम गुड़ लेने के बाद आपको एक कप पानी, और किसी लोहे की कढ़ाई में वो 1 कप पानी डाल के चूल्हे पे रख देना है। जब वो हल्का गर्म हो जाए तो हल्की आंच में, तो उसमें वो गुड़ डाल देना है। फिर 5-4 मिनट जब वो उबालना है। जब उबल जाए तो उसमें ये सारे आइटम डालने हैं, सारे आइटम हल्की आंच में पकाना है। जब पक जाए, इतना भी मत पकाइए कि भाई वो जल जाए, क्योंकि कड़वा लगेगा फिर। तो उसे हल्का